इस गाड़ी में कस्टमर का कंसर्न है, गाड़ी क्रैंक करते हैं बट स्टार्ट नहीं होती और कभी 2-3 किलोमीटर चलते चलते गाड़ी बंद हो जाती है। चलिए क्रैंक करते हैं। क्रैंक गाड़ी होती है बट स्टार्ट नहीं होती है, तो सबसे पहले इसमें हम फ्यूल लाइन चेक करेंगे, इसका फ्यूज़ चेक करेंगे, फर्स्ट हमारा क्या रिले चेक करेंगे। उसके बाद इसको हम कभी कभी क्या है स्टार्ट करते हैं और सेल्फ मारते इसमें स्टार्ट भी हो जाती है गाड़ी, बट क्या है कुछ टाइम बाद ये बंद हो जाती है। तो ये भी मैं आपको दिखाता हूँ। देखिए गाड़ी स्टार्ट हो रही है, क्रैंक करने पे गाड़ी स्टार्ट हो गई, आरपीएम कितने पे गया है। यही प्रॉब्लम आ रही है चलिए बार स्टेप बाय बार। स्टेप चेक करते हैं इसको। क्रैंक करने से फ्यूल यहाँ नहीं आ रहा है। इसके बाद हमने रिले को चेक किया और फ्यूज़ जो था हमारा, फ्यूज़ को मैंने चेक किया, सब कुछ हमारा ओके था। अब हम चलेंगे वहाँ पे सप्लाई चेक करेंगे मोटर की। एक रेड प्रोब पे लगा है, एक ब्लैक प्रोब पे लगा है और क्रैंक कर रहे हैं इग्निशन ऑन करके। यहाँ पे वोल्टेज सप्लाई आ रहा है प्रॉपर। देखिए एक गाड़ी का क्रैंक कर रहे हैं, प्रॉपर लाइट आ रही है। यहाँ प्रॉपर सप्लाई हो रहा है। इसका फ्यूल मोटर चेंज करना पड़ेगा।